अब हम चैप्टर 2 पे पहुंच गए हैं, इंग्लिश की मैरी गोल्ड बुक 4 क्लास 4 के लिए। राइट, तो अब हम चैप्टर 2 करने शुरू कर रहे हैं। नेहाज अलार्म क्लॉक। नेहा की अलार्म घड़ी। क्लॉक मतलब घड़ी। अलार्म उस साउंड को कहते हैं जो आपको कोई भी चीज़ बताने के लिए इस्तेमाल होती है। जैसे आग लगती है तो एक सायरन बजता है, उसको भी अलार्म कहते हैं। आपकी घड़ी में से जो आवाज़ आती है किसी एक निश्चित समय पे, उसको भी अलार्म कहते हैं। राइट, तो हर चीज़, उन चीज़ों को अलार्म, उस आवाज़ को अलार्म कहते हैं जो आपको कोई घटना या कोई निश्चित समय बताने के काम आती है। तो ये नेहाज अलार्म क्लॉक। अब देखते हैं इसको लिखा किसने है। तो इसको लिखा है गिरिजा रानी अस्थाना। ठीक है, इसके राइटर हैं गिरिजा रानी अस्थाना। आइए देखते हैं नेहाज अलार्म क्लॉक में क्या स्टोरी दी, सुनाते हैं आपको। तो नैरेटर, तो गिरजा रानी, नैरेटर मतलब जो कहानी सुना रहा है वो क्या बोल रहा है। रिंग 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 ऑफ गोज द अलार्म क्लॉक एट 6 इन द मॉर्निंग। तो अलार्म घड़ी में से रिंग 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 करके आवाज़ आती है और वो सुबह 6 बजे बजना शुरू हो जाता है। नेहा मेक्स अ फेस एंड कवरिंग हर ईयर्स विद अ पिलो। तो नेहा बुरा सा मुंह बनाती है। मेक्स अ फेस का मतलब, मेक्स अ फेस मतलब बुरा मुंह बनाना। बुरा मुंह कब बनाते हैं? जब सुबह सुबह अचानक आवाज़ घड़ी करने लगता है, उठने का मन नहीं करता है, तो आदमी बुरा सा मुंह बनाता है। इसलिए नेहा भी बुरा सा मुंह बनाती है। एंड कवरिंग हर ईयर्स विद अ पिलो, और तकिए से अपने कान ढक लेती है। स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट। स्नगल का मतलब घुस जाना। स्नगल का मतलब घुस जाना, अंदर किसी भी चीज़ के। अंडर दी वार्म ब्लैंकेट, गरम रजाई के अंदर घुस जाती है। बट शी नोज शी हैज़ टू गेट अप, लेकिन उसको पता है कि उसको उठना है। शी मटर्स टू हर सेल्फ, वो अपने आप से बातें कर कहने लगती है। क्या कहती होगी? उठना तो पड़ेगा ही, अब कितना भी कान बंद कर लो, उठना तो पड़ेगा भाई। नेहा, द अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग्स एट 6 एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड। नेहा क्या क्या बोल रही है कि ये अलार्म क्लॉक रोज सुबह 6 बजे बज जाता है और मुझे बिस्तर से बाहर निकाल देता है। इट इज़ सो अनफेयर। अनफेयर का मतलब अच्छी बात नहीं है, फेयर का मतलब ठीक बात, अनफेयर का मतलब गलत बात। तो उसने कहा इट इज़ सो अनफेयर, ये तो बहुत गलत है। ओह, हाउ आई वुड लव टू स्लीप अ लिटिल लॉन्गर इन द मॉर्निंग। तो नेहा खुद से कहती है कि अरे मुझे अगर थोड़ा और ज़्यादा सोने को सुबह सुबह मिल जाए तो मुझे कितना अच्छा लगेगा। आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट्स इट्स जॉब समटाइम्स। तो नेहा कहती है कि मैं सोचती हूँ कि ये घड़ी अपना काम कभी कभी भूल जाए तो अच्छा होगा। घड़ी का काम क्या है? रोज सुबह 6 बजे बज जाना। तो नेहा सोचती है कि काश ऐसा हो कि ये घड़ी अपना काम भूल जाए कभी कभी। नैरेटर अब बोल रहा है। नैरेटर समझ रहे हैं आप? जो कहानी सुना रहा है, ठीक है, उसको नैरेटर बोलते हैं। नैरेटर, समथिंग फॉल्स, नेहा स्माइल्स। तो कुछ गिरता है, कुछ गिरने की आवाज़ आती है और नेहा मुस्कुराती है। नेहा, ओह माई क्लॉक हैज़ फॉलन, हाउ हैप्पी आई एम। तो नेहा कहती है अरे वाह, मेरी घड़ी गिर गई, मैं कितनी खुश हूँ। टुमारो आई कैन गेट अप लेट। तो घड़ी गिरने से क्या होगा? सुबह, अगले सुबह 6 बजे घड़ी नहीं बजेगी और नेहा लेट तक सो सकेगी। नेहा को ऐसा लगता है। नैरेटर, नेक्स्ट मॉर्निंग देर इज नो अलार्म, सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स दिस। तो अगली सुबह घर अलार्म बजता नहीं है सुबह 6 बजे, नेहा सोई रह जाती है। द स्मॉल चर्पी बर्ड्स which come to the still window sill every morning, नेहा still sleeping। तो जो छोटी छोटी चिड़िया होती हैं, अलार्म तो बजा नहीं, तो जो छोटी छोटी चिड़िया हैं जो रोज सुबह सुबह विंडो सिल मतलब होता है खिड़की के नीचे थोड़ी सी दीवार बाहर निकली होती है ना, जिस पे आके चिड़िया बैठ जाती है, उसको विंडो सिल बोलते हैं। तो रोज सुबह सुबह विंडो सिल पे आके बैठी थी, फाइंड नेहा स्टिल स्लीपिंग, वो नेहा को अभी भी सोता हुआ पाती हैं। तो चिड़िया क्या कहती है? बर्ड्स, वेक अप डियर, वेक अप फास्ट। तो अब अलार्म क्लॉक तो उठा नहीं पाया, अलार्म क्लॉक तो बजा नहीं, वो तो गिर गया था कल। तो चिड़िया ने ही अपने ऊपर ले लिया। अब चिड़िया आके बोलती है वेकअप डियर, मतलब प्यारी उठ जाओ, वेकअप फास्ट, जल्दी उठो।
तो नैरेटर बोल रहा है नेहा गेट्स अप विद अ स्टार्ट, तो नेहा उठ के बैठ जाती है। गेट्स अप विद अ स्टार्ट मतलब शुरू होके उठती है फिर बैठ जाती है। नेहा ओ नो, इफ इट्स नॉट द अलार्म क्लॉक इट्स द बर्ड्स, तो नेहा फिर परेशान हो जाती है, बोलो एक अलार्म क्लॉक से बच गए, अब ये चिड़िया आके उठा गई। वाई डोंट दे लीव मी अलोन, ये मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ते। तो नैरेटर अब आगे बोल रहा है, नेहा को भी लगेगा ना कि अब एक तो अलार्म क्लॉक से बचे, अलार्म क्लॉक से बच गए, रोज सुबह वो उठा देता था, वो गिर गया, तब ये चिड़िया आके चू चू करने लगी, ये उठा रही है रोज सुबह सुबह। नैरेटर इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम्स ट्रू, तो नैरेटर कह रहा है, जो बोल रहा है कि ये बात भी नेहा की सच हो गई, चिड़िया भी चली गई, देखते हैं भाई कहाँ चली गई। द नेक्स्ट मॉर्निंग देर इज नॉट ओनली नो अलार्म क्लॉक देर आर नो बर्ड्स आइदर, तो अगली सुबह अलार्म क्लॉक तो पहले ही गिर गया था, चिड़िया भी नहीं आई। बट देर इज समवन एल्स हु डज नॉट वॉन्ट हर टू मिस द स्कूल बस, लेकिन इन दोनों के अलावा और भी कोई है जो नहीं चाहता है कि उसकी स्कूल बस मिस ना हो जाए। कौन है भाई ये? कैन यू गेस हु इट इज, तुमको पता है कौन हो सकता है? तुम्हारे घर में तो पापा मम्मी चाचा चाची कोई भी ना कोई तो आके उठा ही देगा, लेकिन इनके अलावा भी कोई है। देखते हैं नेहा की कहानी में कौन है। द बिग सन, द बिग ब्राइट सन, तो जो इतना बड़ा और चमकदार सूरज है वो काम आने वाला है, वो तो उजाला कर ही देगा। तुमको अगर ज़्यादा सोने का मन करेगा इसके कारण रात तो लंबी हो नहीं जाएगी, सूरज तो अपने टाइम से निकलेगा ही, तुम्हारा अलार्म क्लॉक खराब हो सकता है, चिड़िया नहीं आएंगी तुम्हारे विंडो सिल पे, लेकिन अब सूरज का क्या करोगे, उसको तो बुझा नहीं सकते ना। तो वो तो है ही। अभी ही फिल्स नेहाज रूम विद अ वार्म स्माइल, तो वो अपनी अच्छी सी वार्म का मतलब गुनगुनी गुनगुनी सी मुस्कुराहट से उसका रूम भर देता है। तो सन की स्माइल क्या है? उसकी धूप, रोज सुबह सुबह धूप आ जाती है ना अंदर। नेहा ओ माई आईज नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप, तो नेहा को कहता अरे मेरी आंख में धूप आके आंखों में लगने लगती है ना, आप देर तक सोइए तो सनलाइट आके आंखों में लगने लगती है, तो नेहा के भी लगी होगी। उन्हें बोला ओ माई आईज, मेरी आंखें। बोला अब सन आके जगा रहा है मुझे, वाई कांट ही लेट मी बी, तो नेहा मनाती है अरे ये सन मुझे क्यों नहीं छोड़ता अब। तो नैरेटर कह रहा है इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम्स ट्रू, नेहा की तो सारी विश मानी जा रही है भाई, पहले अलार्म क्लॉक टूट गया गिर के, फिर चिड़िया चली गई, अभी सन को क्या होने वाला है। नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज बिहाइंड द क्लाउड्स, अगली सुबह सूरज बादलों के पीछे छुपा था। कभी कभी बादल बहुत घने घने सुबह सुबह लग जाते हैं, तो उस दिन सनलाइट इतनी तेज होती नहीं है, पता नहीं चलता है कि सुबह हो गई है कि अभी रात ही है थोड़ी सी, ठीक है। सो नेहा स्नोर्स टिल शी हियर्स हर मदर्स वॉइस, हाँ हो गया इसके साथ भी। तो नेहा खर्राटे, स्नोर्स का मतलब SNORES, ध्यान दीजिएगा, स्नोर्स, ठीक है। स्नोर्स का मतलब होता है खर्राटे लेना, स्नोर्स, ये वर्ड ध्यान से रखिएगा। सो नेहा स्नोर्स टिल शी हियर्स हर मदर्स वॉइस, जब तक वो अपनी मम्मी की आवाज़ नहीं सुनती है तब तक वो खर्राटे लेती रहती है। मदर वेक अप स्लीपी हेड यू विल मिस द बस, तो कह रही है स्लीपी हेड, फिर आया ना, वेक अप स्लीपी हेड यू विल मिस द बस, तो तुम अपनी बस मिस कर दोगी। नेहा बोलती है ओ नो व्हाई डज मदर हैव टू वेक मी अप, तो नेहा फिर कहती है, पहले उसने अलार्म क्लॉक को बोला, फिर चिड़िया को बोला, फिर सन को बोला, आप मम्मी को भी बोल लिए, ओ नो व्हाई डज मदर हैव टू वेक मी अप, मम्मी को क्यों उठाना है मुझे। नैरेटर अब बोल रहा है देर इज नो एस्केप नाउ, तो जो कहानी सुना कह रहा है बाकी सबसे तो बच गए, अब इससे नहीं बचोगे, देर इज नो एस्केप नाउ, बोला इससे नहीं बच सकते। नेहा गेट्स अप एंड गेट्स रेडी, तो नेहा उठती है और तैयार होती है। कैन यू इमेजिन व्हाट हैपेंस द नेक्स्ट डे, तो एक नैरेटर पूछ रहा है आप सोच सकते हो अगले दिन क्या हुआ। नेहा वेक्स अप विद ए स्टार्ट, तो नेहा उठ जाती है। हर वॉच सेज इट इज 6 o'clock, शी कॉल्स आउट टू हर मदर, तो उसकी घड़ी 6 बजा चुकी होती है और वो मम्मी को बुलाती है। नेहा बोलती है माँ हु वोक मी अप टुडे, तो नेहा बोलती है मम्मी मुझे आज किसने उठाया।
नरेटर मदर स्माइल, तो नरेटर बोल रहा है कि मम्मी उसकी मुस्कुराती है। मदर हु एल्स, यू ऑफ कोर्स, तो बोला मम्मी बोलती है यू ऑफ कोर्स मतलब बिल्कुल तुम ही, बिल्कुल तुम ही, यू ऑफ कोर्स। नेहा बट आई वॉज स्लीपिंग हाउ कुड आई, तो नेहा बोलती है मैं तो सो रही थी, मैं कैसे उठा सकती हूँ खुद को। माँ बोलती है नाउ टेल मी वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे, तो मम्मी बोल पूछती है कि अच्छा अब नेहा बताओ वाई डू यू ईट लंच एवरी डे, तुम रोज लंच क्यों करती हो। लंच किसको कहते हैं, दोपहर के खाने को। तो मम्मी नेहा से पूछती है कि तुम रोज दोपहर में खाना क्यों खाती हो। एट 1 in the afternoon, 1 बजे, दोपहर में 1 बजे रोज खाना क्यों खाती हो। नेहा आई फील हंग्री, तो नेहा बोलती है मुझे भूख लगती है। आई फील हंग्री मुझे ऐसा महसूस होता है, फील मतलब महसूस होना, तो आई फील हंग्री। ध्यान दीजिएगा ये फील वर्ड जो है महसूस होने को कहते हैं। मुझे भूख लगती है, मुझे महसूस होता है कि मुझे भूख लगी है। मम्मी मदर वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट, तुम रोज रात में 9 बजे क्यों सोती हो। तो नेहा बोल रही है बिकॉज आई फील फील स्लीपी, क्योंकि मुझे देखा फील आया ना, फिर महसूस होना है, क्योंकि उसको महसूस होता है कि उसको नींद आ रही है। तो मदर कहती है देर इज ए क्लॉक इन साइड यू विच टेल्स यू वेन टू ईट, वेन टू स्लीप एंड वेन टू वेक अप। तो उसकी मम्मी बताती है, ध्यान से सुनिए, उसकी मम्मी बताती है तुम्हारे शरीर के अंदर एक क्लॉक है, उसको बॉडी क्लॉक बोलते हैं, हम सबके शरीर के अंदर होती है, उसको बॉडी क्लॉक बोलते हैं। तो उस बॉडी क्लॉक वो हमें बताता है कब सोना है, कब उठना है, कब खाना है, ये सारी चीज़ें वही क्लॉक बताता है। नेहा ओ ओ आई बेटर रश नाउ, आई डोंट वांट टू मिस द बस, तो नेहा बोलती है कि अब मुझे जल्दी भागना चाहिए, मैं इस स्कूल बस को मिस नहीं करना चाहती। तो उसकी मम्मी बोलती है अरे रिलैक्स, दिस इज टुडे इज संडे, आज तो संडे है। ले संडे को भी बॉडी क्लॉक को तो पता नहीं है, बॉडी को तो अंदर से तो पता नहीं है ना क्या संडे है कि मंडे है कि ट्यूसडे है, पूरा वीक कौन सा कि आज छुट्टी है, तो बॉडी तो अपने टाइम पे उठा ही देगी। तो नेहा कहने लगती है ओह, नेहा हंसने लगती है। राइट, तो ये कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग थी। ये कहानी बताती है कि हमारे बॉडी के अंदर भी क्लॉक होती है, जो हमें सही सही टाइम पे, जब हम रोज़ जो काम करते हैं उसी टाइम पे बता देती है कि अब आपका ये करने का टाइम हो गया है। आइए देखते हैं न्यू वर्ड्स क्या हैं। स्नगल्स, मैंने बताया अंदर घुस जाना, दो किसी भी चीज़ के से चिपक जाने को स्नगल करना कहते हैं। मटर्स, मटर्स मतलब बुदबुदाना, ठीक है, मटर्स बुदबुदाना, आदमी अपने आप से बोलता रहता है ना, उसको मटर्स बोलते हैं। विंडो सिल, विंडो सिल जो खिड़की के से थोड़ी सी दीवार बाहर को निकली होती है, जिसमें हम कभी कभी अपना सामान रख देते हैं, चिड़िया आके बैठती है, उसको विंडो सिल बोलते हैं। रिलैक्स, रिलैक्स मतलब आराम से। अब देखते हैं क्या क्वेश्चंस पूछे हैं। व्हाट टाइम डिड नेहाज क्लॉक रिंग एवरी मॉर्निंग, तो नेहा की घड़ी कितने बजे रोज सुबह बजना शुरू हो जाती थी। हाँ भाई बताइए, 4 बजे, 4 o'clock, 9 o'clock और 6 o'clock, तो ये 6 o'clock हो जाएगा। वॉट डिड द बर्ड से, बर्ड सेड वेक अप, ठीक है। वॉट इज इन साइड यू दैट मेक्स यू गेट अप एट सेम टाइम एवरी डे, आवर बॉडी क्लॉक, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या पूछ रहे हैं। पुट द लेटर्स इन राइट ऑर्डर, ये इंटरेस्टिंग है। ये देखिए कौन कौन से वर्ड हैं। एला, पहला बनाया हुआ है स्माइल, ये देखिए यहाँ पे हो जाएगा अलार्म, अलार्म, ये हो जाएगा क्लॉक, ठीक है। आप जब पढ़ेंगे ना बहुत सारे शब्द, ये कविता पूरी देखेंगे तो ये सारे आपको मिल जाएंगे। ये है आपका मॉर्निंग, मॉर्निंग, ठीक है, ये ओ है। ये हो जाएगा आपका स्नोड, सीधे सीधे दिखाई दे रहा है आपने। स्नोड, SNORED, ये है विंडो, विंडो, ठीक है। ये सारे आप भर लीजिएगा, ऑलराइट।
ये आपके 6 भर गए हैं, ये हटा देते हैं हम। नेक्स्ट क्या है, लिसन एंड लेट्स लिसन एंड टॉक। ये दिया हुआ है, लिसन टू द साउंड्स अराउंड यू व्हेन यू आर ऑन योर वे टू स्कूल। जब आप स्कूल जा रहे हैं तो अगल बगल की आवाज़ों को ध्यान से सुनिए। ये कहा हुआ है, डिस्कस विद योर फ्रेंड द साउंड्स दैट यू हर्ड, लिस्ट देम हियर। तो आप और आपका दोस्त, दो लोग अगर जा रहे हो कहीं स्कूल के ही रास्ते में, तो आप कौन कौन सी अलग अलग आवाज़ें सुनते हैं उसको अलग अलग लिखिए। आपने जो आवाज़ें सुनी वो साउंड्स यू हर्ड वो लेफ्ट साइड में लिखिए, और साउंड्स योर फ्रेंड हर्ड, आपके दोस्त ने कौन कौन सी आवाज़ें सुनी वो उसके बगल में लिख दीजिए। जैसे मान लीजिए आप चलते समय 2 बच्चों को बात करते हुए सुनेंगे तो यहाँ लिखेंगे 2 किड्स टॉकिंग या 2 चिल्ड्रन टॉकिंग। उसने सुना कि चिड़िया गुनगुना रही है तो वो आपके फ्रेंड वाले पार्ट में लिख देंगे बर्ड्स सिंगिंग। सेकंड, अगर आपने सुना कार हॉन्किंग, हॉन्किंग का मतलब कार की आवाज़ आ रही है, कार अपना हॉर्न बजा रही है, तो कार्स हॉन्किंग। सेकंड में उसने लिख दिया मिल्कमैन टॉकिंग। ठीक है, तो ये 5-6 चीज़ें आपने जो अलग सुनी और आपके दोस्त ने, क्योंकि चलते समय हर आदमी अलग अलग चीज़ें सुनता है, क्योंकि एक साथ सड़क पे बहुत सारी चीज़ें हो रही होंगी ना, आप कुछ अलग सुन रहे होंगे, वो कुछ अलग चीज़ों पे ध्यान उसका जा रहा होगा। तो आप ये बात करके लिखिए कि उसने क्या सुना 6 चीज़ें और आपने क्या सुनी। आप देखते हैं नेक्स्ट, इफ़ देर इज़ नो क्लॉक इन द हाउस टू वेक यू। अगर घर में कोई घड़ी नहीं है आपको उठाने के लिए इन द मॉर्निंग, सुबह सुबह, हाउ विल यू वेक अप। अगर सुबह सुबह आपके घर में कोई घड़ी ना हो आपको उठाने के लिए, अलार्म ना बजे, तो आपको कैसे पता चलेगा, आप कैसे उठेंगे सुबह सुबह? 2-3 चीज़ें तो मैं ही बता सकता हूँ। पहली, बाय सनलाइट, अलार्म नहीं बजे तो मैं सनलाइट देख के उठ जाऊँगा। बाय द साउंड ऑफ टेलीविज़न, ठीक है, बाय द साउंड ऑफ रेडियो, ठीक है, ये इन सब से उठ जाएंगे। विल यू कंटिन्यू टू स्लीप, नहीं, ठीक है। वॉट आर द डिफरेंट वेज ऑफ नोइंग द टाइम ड्यूरिंग द डे। तो अलग अलग तरीके कौन से हैं दिन में टाइम जानने के, ठीक है। एक सबसे बड़ा तो जो है यहां लिख देंगे सन, ठीक है। इन द मॉर्निंग इट इज इन द ईस्ट, ठीक है, मॉर्निंग में मॉर्निंग लिखिएगा, मॉर्निंग इट इज इन द ईस्ट इन द मॉर्निंग। सन किधर होता है, ईस्ट में, सुबह सुबह। आफ्टरनून में सेंटर में होता है, धूप बहुत होती है, ठीक है, ऐसे पता है। इन द आफ्टरनून इट इज अबव आवर हेड। इन द इवनिंग इट इज इन द वेस्ट। ये तीनों लिख देंगे, टाइम तो ऐसे ही पता चल गया। एट नाइट देयर इज नो सन, ठीक है। या मून देख के आप बता देंगे कि नाइट हो गई है। अब ये देखिए वर्ड बिल्डिंग, ये बहुत इजी है। इसमें ये वर्ड्स दिए हुए हैं, मदर, बर्ड्स, क्लॉक, अलार्म, ठीक है। इन वर्ड्स को इसमें ढूंढना है। तो जैसे पहला है मदर, मदर इस सर्कल करना है उनको, तो मदर ये रहा, इसको सर्कल कर देंगे। सेकंड है बर्ड्स, इसको ढूंढने का सबसे अच्छा तरीका है ना, जैसे मदर का पहला था एम, या बर्ड्स का, चलिए बर्ड्स का बताते हैं। बर्ड्स का पहला अल्फ़ाबेट है या लेटर है बी, तो आप पहली लाइन में देखिए बी कहाँ कहाँ है, ठीक है। ये पहली लाइन में हम देख रहे हैं, ये रहा बी, पहले में ही मिल गया ये तो बी, ये देखिए बर्ड्स यहाँ है, ठीक है। ऐसे ढूंढेंगे। जैसे क्लॉक है तो आप देखेंगे सी कहाँ मिल रहा है आपको, राइट। ऐसे ही आप देखेंगे अलार्म, ठीक है, कि अलार्म का ए कहाँ मिल रहा है, छोटा ए, राइट। ये कर देते हैं। तो आपके लिए इजी मैंने तरीका बता दिया। आप पहला लेटर ढूंढिए और पहले लेटर को नीचे की तरफ या आपके राइट की तरफ, वो अल्फ़ाबेट आगे बढ़ के ये शब्द बना देंगे। जैसे इसके लिए ढूंढेंगे हम अलार्म के लिए ए, हैप्पी के लिए एच, ठीक है। ये सारे हम ढूंढ लेंगे, ऑलराइट। ये बहुत इजी है, थोड़ा टाइम लगेगा इसमें आपको पहली बार में करने में। सेकंड टाइम से ये आपके लिए आसान, जल्दी जल्दी ढूंढने लगेंगे। लेकिन ढूंढने का यही तरीका है कि आप पहला लेटर ढूंढिए। जैसे हमने ढूंढा, मदर का एम ढूंढा और OTHER उसके आगे मिल गया, ठीक है। ऐसे ही आपको बाकियों का भी मिल जाएगा। ये नेक्स्ट देखते हैं, से अलाउड, ये जोर से बोलना है, इसको प्रोनाउंसिएशन ध्यान से देखिएगा। ऑट, बॉट, कॉट, ठीक है। मैटर, चैटर, शैटर,
ठीक है, ये देखिए ये दो दो शब्द एक साथ हैं, टिक टॉक, टेल टोल्ड, ट्रेन टाइम, टिक टैक, टिप टिन, टेक टॉल। ठीक है, ये वर्ड्स हैं। हु सेड दीज वर्ड्स एंड टू whom, ये किसने किससे बोला। अब कहानी हमने सुन ली है, अब बताते हैं। वेक अप वेक अप वेक अप डियर वेक अप फास्ट, किसने बोला ये? बर्ड्स ने बोला ये। ठीक है, बर्ड्स ने बोला, बर्ड्स ने बोला, किससे बोला? नेहा से। ठीक है, यहाँ पे नेहा लिख देंगे। सेकंड देखते हैं किसने किससे क्या बोला। माँ हु वोक मी अप टुडे, मम्मी मुझे आज किसने उठाया। ये तो बहुत इजी है, ये हु सेड यहाँ पे आ जाएगा आपका नेहा सेड। ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा नेहा सेड टू मम्मी, राइट। वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट, तुम रोज रात में 9 बजे क्यों सोती हो। तो कहानी सुनी है आपने, आपने सुना होगा ये मम्मी ने कहा। किससे कहा? नेहा से कहा, राइट। तो यहाँ पे नाम लिख दीजिएगा इनके, ये इजी है तीनों। आगे देखते हैं। यूज द हेल्प बॉक्स टू फिल इन द ब्लैंक्स, ये हेल्प बॉक्स है, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स, ये खाली जगह में पूरे सेंटेंस में यहाँ क्या आएगा, तो दो शब्दों में से एक आएगा, वॉज या वेयर, WERE, वॉज या वेयर। तो एक चीज बताता हूं मैं, कोई एक आदमी होता है या एक चीज होती है तो उसके सामने वॉज लगाते हैं, ठीक है। और एक से ज्यादा जब चीजें होती हैं तो वेयर लगाते हैं, राइट। अब आगे देखते हैं कहाँ पे क्या लगेगा। राम डैश अ गुड फुटबॉल प्लेयर, तो राम एक आदमी है या कई आदमी है? एक आदमी है, तो यहाँ पे लग जाएगा वॉज। ठीक है, इसमें आएगा वॉज, राम एक आदमी है। द काउज डैश ग्रेजिंग इन द फील्ड, काउ नहीं है काउज, काउ होता है तो एक काउ, और काउज है तो कई सारी काउ। तो काउज के साथ मैंने क्या बताया, एक से ज्यादा है तो क्या लगेगा, वेयर। ठीक है, द काउज वर ग्रेजिंग इन द फील्ड, वेयर नहीं बोलते व, ठीक है, व। माई टॉयज, टॉय देखिए टॉयज एस लगा हुआ है तो एक से ज्यादा है, ध्यान देना चाहिए। टॉय नहीं लिखा है, टॉयज, तो टॉयज के साथ क्या लगा, काउज, काउज के साथ क्या लगा है, व, काउज व, तो और टॉयज व, यहां भी यही लग जाएगा। हर फ्रॉक डैश टू लॉन्ग, देखिए इसमें एस लगा है या नहीं लगा है, फ्रॉक के पे एस लगा है कि नहीं लगा है, नहीं लगा है, तो यहाँ पे वॉज। ठीक है, हर फ्रॉक वॉज टू लॉन्ग। द मार्केट, एस नहीं लगा है ना, वॉज क्लोज्ड। द चिल्ड्रेन, देखिए ये खेल गया भाई साहब। चाइल्ड, चाइल्ड्स नहीं होता है, चाइल्ड का जो कई सारे बच्चे जब होते हैं ना तो चिल्ड्रेन लिखा जाता है, ये खास तौर से याद रखना होगा आपको, द चिल्ड्रेन। तो इसके साथ भी वही काम होगा जो एस लगने पे होता है, एस लगने पे क्या होता है, व। ठीक है, द चिल्ड्रेन व, WERE, व हैप्पी। अब द फ्लावर्स, ये इजी हो गया, एस लगा हुआ है तो यहाँ भी वर। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या है, हटा देते हैं इसको। लुक एट द पिक्चर्स बिलो एंड कंप्लीट द फॉलोइंग पैराग्राफ, यू विल नीड दीज वर्ड्स। तो यहाँ भी फिल इन द ब्लैंक जैसा ही, येस्टरडे आई लॉस्ट अ बुक आई लुक्ड फॉर इट एवरीवेयर, तो इसमें दिया है कल मेरी किताब खो गई, मैंने उसको हर जगह ढूंढा। अब ऊपर ये वर्ड्स दिए हैं, पुल्ड आउट, इनसाइड, कॉल्ड आउट, बिहाइंड, अंडर। ठीक है, ये सारी जगहें हैं। तो पुल्ड आउट, पुल्ड आउट तब लिखा जाता है जब कहीं से खींचते हैं किसी चीज को बाहर। ठीक है, इनसाइड का मतलब कोई चीज जो बंद हो सकती है उसके अंदर, ठीक है, ढकी हुई, उसके अंदर जब कोई चीज होती है तो इनसाइड। कॉल्ड आउट, कॉल्ड आउट मतलब पुकारना, लेना। बिहाइंड मतलब पीछे। अंडर मतलब नीचे। आइए देखते हैं क्या होता है। आई लुक्ड
देखिए कहाँ लुक, डोर के कहाँ देख रहे हैं, पीछे। पीछे का मतलब बिहाइंड, आई लुक्ड बिहाइंड द डोर। देखिए पीछे देख रही है ना यहाँ पे, ये आप ध्यान से देखेंगे, ये पीछे देख रही है लड़की, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बिहाइंड, ठीक है, बिहाइंड, राइट। ये हो जाएगा आई लुक्ड। अब देखिए कबर्ड में क्या दे रही है, आई लुक्ड इनसाइड द कबर्ड। इनसाइड है ना, अंदर देख रही है ना उसके, देखिए इनसाइड के अंदर। अब देखिए आई लुक्ड, ये कहाँ देख रही है, बेड, ये बेड है ना, ये बेड के नीचे है, तो नीचे के लिए क्या बताया था मैंने, अंडर द बेड, ठीक है। आई लुक्ड अंडर द बेड। अब देखिए आई कुड नॉट फाइंड इट एनीवेयर, देन आई, क्या कर रही है यहाँ पे, ये फोटो किस चीज की बनी है, ये क्या कर रही है, पुकारना। मैंने बताया था क्या होता है, कॉल्ड आउट, देन आई कॉल्ड आउट, किसी का नाम बुला रही है ना, किसका नाम बुलाया उसने, शेरू। तो शेरू को बुलाया, इस डॉगी को बुलाया, शेरू माई डॉग केम रनिंग टू मी। तो शेरू मेरा कुत्ता मेरे पास भागते हुए आया। आई आस्क्ड हिम टू लुक फॉर माई बुक, मैंने उससे मेरी किताब ढूंढने को कहा। ही डैश अनदर बुक फ्रॉम माई बैग, ठीक है। ही पुल्ड आउट, यही बचा है ना लास्ट में, तो ये लास्ट तक चला जाएगा। ऑलराइट, ये आ जाएगा लास्ट तक, ही पुल्ड आउट। मैंने कहा ना बाहर निकालने को पुल्ड आउट बोलते हैं, खींच के निकालने को। तो ये सारे ना आपको याद, किसी चीज के पीछे देखते हैं तो लुक बिहाइंड द डोर, ठीक है। किसी चीज के अंदर देखेंगे, इनसाइड द कबर्ड, ठीक है। ये हो गया अंडर द बेड, ये अंडर द बेड है, ये बिहाइंड द डोर है। ये कॉलिंग आउट, ये नाम बुला रही है, कॉलिंग आउट अ नेम। और ये पुल्ड आउट मतलब अंदर से खींचा, बैग में से बाहर निकालेगा ना, खींचेगा, तो ही पुल्ड आउट अनदर बुक फ्रॉम द बैग। ऑलराइट, आगे देखते हैं आगे क्या है। हियर इज अ वर्ड क्लॉक, राइट डाउन वर्ड्स रिलेटिंग टू अ क्लॉक। ये देखिए, ये इंटरेस्टिंग है। तो क्लॉक का साउंड यहां लिखना है, तो क्लॉक का साउंड क्या है, टिक टॉक, ठीक है, टिक टॉक, ये क्लॉक का साउंड होता है ना, या टिक टिक कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग टिक टॉक कहते हैं। मेक अ सेंटेंस, द क्लॉक इज राउंड, सीधे सीधे लिख दीजिएगा, द क्लॉक इज राउंड। राउंड में लिख के बता देता हूँ, ROUND, एक सेंटेंस हो गया। द क्लॉक, खाली राउंड मत लिखिएगा, पूरा लिख दीजिएगा, द क्लॉक इज राउंड। अब देखते हैं ये क्लॉक से क्या लिखना है यहाँ पे, नेम डिफरेंट पार्ट्स टाइम। डिफरेंट पार्ट्स टाइम के क्या होते हैं, मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग, नाइट। ये 4 पॉइंट लिख दीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे। ऑलराइट, मैंने बता दिया ये। वर्ड इन योर लैंग्वेज, तो क्लॉक को आपके लैंग्वेज में क्या कहते हैं, ये घड़ी, ठीक है, घड़ी, ये आप लिख सकते हैं। अनदर वर्ड, तो क्लॉक के लिए अनदर वर्ड क्या होता है, वॉच, इजी है। ये क्या है, पिक्चर। आप अपने क्लॉक की, आपके घर में कैसा क्लॉक है वो उसकी पिक्चर बना दीजिए, ठीक है। ऐसा भी बनता हो इसको बना दीजिए, आसान है। ऑलराइट, अब ऐसे ही मॉर्निंग से रिलेटेड ऊपर ही क्या क्या लिखना है, जैसे ऊपर है मॉर्निंग के लिए, मॉर्निंग, हियर इज अ वर्ड मॉर्निंग, नाउ राइट डाउन वर्ड्स रिलेटेड टू इट। तो मॉर्निंग से आपके दिमाग में क्या क्या चीज़ें आती हैं, मॉर्निंग में पहले साउंड कौन सी सुनाई देती है, तो मेरे घर में बर्ड्स, मॉर्निंग से हमको याद आता है बर्ड्स। यहाँ पे क्या पूछा है, मॉर्निंग से मेक अ सेंटेंस,
द मॉर्निंग इज कोल्ड। चलिए यहाँ सेंटेंस बना दिया आपने, द मॉर्निंग इज कोल्ड। नीचे आपको क्या लिखना है, इधर देखिए घड़ी वाले में, नेम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इट। तो मॉर्निंग के से, मॉर्निंग से आपको और क्या याद आता है? यहाँ पे द मॉर्निंग इज गुड बना दिया एक सेंटेंस। मॉर्निंग से याद हो गया, आई वेक अप, आई लव टू स्लीप इन द मॉर्निंग। ठीक है, आई लव टू स्लीप इन द मॉर्निंग। चलिए ये तो हमने लिख दीजिए। ऑलराइट, तो ये आप लिख सकते हैं। मॉर्निंग से रिलेटेड आपको जो भी चीज़ें याद आए ना, वो सब यहाँ पे लिख दीजिए। ये सारे इतने सारे ब्रैकेट्स हैं, उसमें लिख दीजिए। माई फादर वेक्स मी अप इन द मॉर्निंग, माई ब्रदर गोज टू स्कूल इन द मॉर्निंग, आई गो टू स्कूल इन द मॉर्निंग, आई ईट ब्रेकफास्ट इन द मॉर्निंग। बहुत सारे सेंटेंसेस हैं, कोई भी जो भी आप काम करते हैं, जैसे भी करते हैं, उन सबको यहाँ पे आप लिख सकते हैं। तो ये चलिए चैप्टर 2 हो गया। ऑलराइट, निहाज अलार्म क्लॉक बहुत ही इंटरेस्टिंग, इसकी एक्सरसाइज बहुत अच्छे थे। ये चैप्टर ख़त्म हो गया है। अब चैप्टर 3 में हम फिर आपसे बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच।